हेलो व्यूवर्स जय जगन्नाथ मु राजेश सिंह आपण मानक मो चैनल को स्वागत करूँगी मु अच्छी एवं घरे खाऊँ भात ता सहित घी माछ मो सहित अच्छी दादी अच्छी पिंकू हाय कहदे तार आज बर्थडे से बहुत सेलिब्रेट करची जय जगन्नाथ ओडावासी ता पछरे अच्छी हाय ऋषि हाय हाय ओडावासी हैप्पी न्यू ईयर दादी कह दे हैप्पी न्यू ईयर हैप्पी न्यू ईयर